आप ये जानते होंगे कि आम तौर से अगर आप चोरी करते हैं तो उसकी सज़ा 379 आईपीसी में 3 वर्ष तक दे रखी है, यानी कि आम चोरी करने पे जो सज़ा है वो 3 वर्ष की है, वो भी आईपीसी के अंतर्गत। लेकिन अगर आप कोई रेलवे से सामान चोरी करते हैं, रेलवे के बाथरूम से, किचन से, या कोई यात्री का सामान भी चोरी कर लेते हैं, क्योंकि वो रेलवे के कब्जे में है उस वक्त, इसलिए वो रेलवे की प्रॉपर्टी माना जाएगा और आप पे रपूपा की धारा 3 लगेगी। रपूपा का मतलब है रेलवे प्रॉपर्टी अनलॉफुल पोजेशन एक्ट ऑफ 1966। इसकी धारा 3 ये कहती है कि अगर रेलवे के कोई कब्जे से सामान चोरी किया जाता है तो उसमें सज़ा 5 वर्ष की हो सकती है। थैंक यू।